ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਅੱਜ ਮੈਂ 6ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਦਾ ਮੈਥ ਦਾ ਪੇਪਰ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਹੁਣ ਇਹ ਸੈਕੰਡ ਫਸਟ ਪੇਪਰ ਹੈ। ਆਓ ਇਸ ਦੀ ਵੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, 1, 5, 2, 9 ਨੂੰ ਵਰਤ ਕੇ ਕੋਈ 4 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਬਣਾਓ। ਇਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਲਿਖ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਛੋਟੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਛੋਟੀ। 4 ਦਾ ਅੰਕਿਤ ਮੁੱਲ 4। ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਅਰਥਹੀਣ ਹੈ? LI ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਪੂਰਨ ਸੰਖਿਆ 0। ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਪੂਰਨ ਸੰਖਿਆ 0 ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੁਦਰਤੀ ਸੰਖਿਆ 1 ਹੈ। ਅੱਗੇ ਹੈ, 3 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ ਦੀ ਅਗੇਤਰ ਸੰਖਿਆ। 3 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੰਖਿਆ 999, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਐਡ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਹ ਬਣ ਜਾਏਗਾ 1000। ਅੱਗੇ ਹੈ, ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਜੋੜਾ ਸਹਿ ਭਾਜ ਹੈ? ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ 12-25। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਰਿਣ ਸੰਖਿਆ 0-1। ਅੱਗੇ ਹੈ, -2 ਤੋਂ 3 ਘੱਟ, -2 ਤੋਂ 3 ਘਟਾ ਦਿਓ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ -5। ਅੱਗੇ ਆ ਗਿਆ, ਹੇਠ ਲਿਖਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਉਚਿਤ ਭਿੰਨ ਹੈ? ਉਚਿਤ ਭਿੰਨ ਹੈਗੀ 7/9। 6 ਘੰਟਿਆਂ ਨੂੰ 1 ਦਿਨ ਨਾਲ 6/24 ਆ ਜਾਏਗਾ, 1 ਦਿਨ ਵਿੱਚ 24 ਘੰਟੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, 3 ਦੇ ਪਹਾੜੇ 'ਤੇ ਕੱਟਾਂਗੇ, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ 1/3। ਭਿੰਨਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅੰਸ਼ 1 ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ? ਇਕਾਈ ਭਿੰਨਾਂ। 25/30 ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਤੁਲ ਭਿੰਨ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਹੁਣ 25/30 ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੱਟ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ? 5/6। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਹੈ, 200+4+5/10, ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ 204.5। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਦਸ਼ਮਲਵ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਹੈ? ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ 0.51। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲੱਸ ਕਰਨਾ ਹੈ 2.50, 4.23 ਪਲੱਸ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਏਗਾ 6.73। ਅਗਲਾ ਹੈ, ਸਹੀ ਜਾਂ ਗਲਤ, 12 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਵਿੱਚ 1200 ਮੀਟਰ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਰੋਂਗ ਹੈ, ਇਹ 12000 ਹੁੰਦੇ ਆ। ਰੋਮਨ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਵਿੱਚ 100 ਦਾ ਮੁੱਲ 100 ਹੈ। ਪੂਰਨ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਗੁਣਨਫਲ ਸਹਿਚਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। 2 ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੀ ਅਭਾਜ ਸੰਖਿਆ ਹੈ, ਸਹੀ 69 ਦਾ, ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਹੈ, 7/13 ਦਾ ਹਰ 7 ਹੈ, ਗਲਤ। 13/2 ਦਾ ਦਸ਼ਮਲਵ ਰੂਪ, 13 ਨੂੰ 2 'ਤੇ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰੋ, 10 ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ, ਇਹ ਸਹੀ ਹੈ, 6.5 ਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੈ, 1 ਕਰੋੜ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਮਿਲੀਅਨ ਹੁੰਦੇ ਆ? 10। ਇਸ ਦੀ ਅਗੇਤਰ ਸੰਖਿਆ, ਇਸ ਵਿੱਚ 1 ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਆਏਗੀ 900। 1 ਐਡ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਭਰਾਂਗੇ -3। 1 ਭਿੰਨ ਜੋ ਕਿ ਸੰਪੂਰਨ ਸੰਖਿਆ ਅਤੇ ਉਚਿਤ ਭਿੰਨ ਦਾ ਸੁਮੇਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਮਿਸ਼ਰਤ ਭਿੰਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਹੈ, 11/6 ਦੀ ਮਿਸ਼ਰਤ ਭਿੰਨ ਦਾ ਰੂਪ, 11 ਨੂੰ 6 'ਤੇ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰੋ, 1 'ਤੇ ਗਿਆ 6/5, ਅਤੇ ਇਸ ਦੀ ਮਿਸ਼ਰਤ ਭਿੰਨ ਆ ਜਾਏਗੀ 1/5/6, ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਆਂਸਰ ਆਏਗਾ 0। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਗਲਾ ਹੈ, 2.33 ਰੁਪਏ। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ, ਭਾਰਤੀ ਲੇਖਣ ਵਿਧੀ ਰਾਹੀਂ 3-3 ਅੱਖਰ ਛੱਡ ਕੇ ਪੁਆਇੰਟ ਲਾ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਆ ਜਾਏਗਾ 98,60,001। ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੈ, ਰੋਮਨ ਅੰਕ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਵਿੱਚ 94 ਆਏਗਾ 90, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਹੈਗਾ 94, ਠੀਕ ਹੈ, 94, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਏਗਾ D 500, C 90, ਫਿਰ 90 ਅਤੇ 99, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਅਗਲਾ ਹੈ, ਸੰਖਿਆ ਰੇਖਾ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਨਾਲ 4+5 ਸੰਖਿਆ ਰੇਖਾ ਬਣਾਓ, 0-1-2-3, ਇਸ ਤੋਂ ਇੱਧਰ 1-2-3
चार पाँच छ सत्त अठ नौ दस। पहला चार लेना है, ठीक है, चार तो पाँच इधर जाना, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक मिनट दोबारा कर दें। सब तो पहला रेखा लेनी है, जीरो माइनस एक माइनस दो माइनस तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सत्त अठ नौ दस। चार लिया, चार तो बाद आपा पाँच अक्खर अगे जाना है, एक दो तीन चार ते पाँच। इसका आंसर की आएगा, इधर एरो लगा देना, चार प्लस पाँच बराबर नौ, ठीक है। अगला है, पहला आपा चार गुणा पच्ची करांगे, गुणा दो सौ त्रेहठ, इहदा आएगा सौ गुणा दो सौ त्रेहठ, इसका आंसर आ जाएगा दो सौ त्रेहठ पिछे दे डबल जीरो, ठीक। इस तो अगे है सत्त बटा नौ दियाँ चार पे तुल भिन्ना, सत्त बटा नौ, ठीक है, सत्त का पहाड़ा लिख दो, चौदह इक्की अठाई पैंती, नीचे नौ का पहाड़ा लिख दो, अठारह सताई छत्ती पंताली। बस अगला है, एक सौ पंजाह बटा सठ नूं सरलतम रूप, जीरो दे नाल जीरो कट दो, अगे तीन दे पहाड़े ते कट दो, पंज तीए पंद्रह दो तीए छे, पंज बटा दो आंसर आ जाएगा। इस तो अगे लिया है वाधे क्रम विच लिखो, सब तो छोटी एक बटा अठ, फिर आ जाएगी तीन बटा अठ, फिर आ जाएगी पंज बटा अठ, फिर आ जाएगी सत्त बटा अठ। अगला है, एक बटा छे प्लस पंज बटा बारह, दोबारा करते हैं, एक बटा छे प्लस पंज बटा बारह, हम छे ते बारह दा आपां एलसीएम लेना है, पहला दो ते जाएगा तीन छे, फिर दो ते कर दो तीन तीन, इस तो बाद तीन ते जाएगा एक एक। इसका आंसर क्या आया, एलसीएम दो गुणा तीन, एलसीएम आएगा बारह। तो इस तो बाद बारह नीचे आया, इतने आएगा एक गुणा दो प्लस पाँच गुणा एक, अपने कोल आएगा दो प्लस पाँच बटा बारह, आंसर आएगा दा सत्त बटा बारह, ठीक है। इस तो अगला सामने है, सरल करो, अपने कोल है तेई पॉइंट पाँच, ये ऐड करना है, इतने जीरो लगा लो, हम इन का जोड़ कर दो, छत्ती पॉइंट सतानवे, ठीक है। इस तो अगे बयाली पॉइंट जीरो, इस दे विच्चों आपा माइनस करना है, इतने हम जीरो आ जानिया ने, इस तो हासिल लिया एक बचा, इतने नौ फिर नौ, क्योंकि अगे अगे इन्हें हासिल देना, इतने दस, इतों घटाया सत्त तीन चार पॉइंट चार एक, ठीक है, ये आंसर आ गया चौदह पॉइंट चार सौ सैंती। इस तो अगे है, शीतल जी जेब विच एक सौ नब्बे पॉइंट पंजाह पैसे हैं, तो एक सौ तेई का बैग लिया, तो उस को किन्नी राशि बची, आप माइनस करांगे, एक सौ नब्बे पॉइंट पंजाह दे विच्चों एक सौ तेई पॉइंट नड़िनवे माइनस करो, इस विच्चों हासिल लो इतने दस एक, फिर इतों हासिल लो दस, फिर नौ, फिर चौदह, चौदह दे विच्चों ना घटाइए पंच, अगे छे
6। इसका आंसर आ गया 6.51। इस तो अगला है संख्या रेखा से जोड़ पता करो। संख्या रेखा 0, 1, 2, 3 माइनस वाली चाहिए आप। 2, 3, -4, -5, -6 हूँ पहला है अपने को -1 इधर नू जाना आप 4, 1, 2, 3, 4 अपने को आंसर अपने को कितना आंसर आएगा -1 + -4 आंसर आया -5। इस तो अगे है सरल करो। आप माइनस वाली रकम का प्लस कर लेना है पहला इन्हों का जोड़ करो 8, 2, 13 यदा आंसर है। इतने लिखो 1262 -1328। हम 1328 के आप किन्ने माइनस करने 1262 6, 12 + 6, 66 इसका आंसर आ गया -66। ठीक है, क्योंकि 1328 बड़ा है। इस तो अगे है 1842 72 का लल्ला सस्सा वाहवा पता करो। हाँ जी, लल्ला सस्सा वाहवा इदा करना है 1842 72 पहला किन्ने ते जाएगा ये 2, 3, 9, 21, 36 फिर 2 करो 9, 21, 18 फिर 2 करो 9, 21, 9 इस तो बाद 3, 3, 7, 3 हूँ इस तो बाद 3 - 7 आएगा। इसका आंसर आएगा अपने को 2 × 2 × 2 × 3 × 3 × 7 गुणा करो 8 + 24 24 + 21 से मल्टीप्लाई करके इसका आंसर आ जाएगा। इस तो अगला है 4 अंकों की छोटी तो छोटी संख्या पता करो जो 15, 20 ते 24 नाल पूरी तरह वंडी जाए। इस ना आपां एलसीएम ही लवेंगे। ठीक है, मैं थोनों एक कॉपी ते काढ़ के सामने दिखा देने हैं। इस तरह इस ऊपर पूरा नहीं आएगा। हाँ जी, अगला सामने आएगा 4 अंकों की छोटी तो छोटी संख्या पता करो कि 15, 20 ते 24 नाल पूरी तरह वंडी जाए। आओ देखते हैं। हाँ जी, 4 अंकों की छोटी तो छोटी संख्या होंगी है 1000। आप सब तो पहला एलसीएम ले लेना है। इन्हों का एलसीएम आएगा 120 उस बाद 120 नाल 1000 नू डिवाइड कर देना है। 40 बाकी बचे लोड़ी संख्या आ जाएगी अपने को 1000 + 120 40 घटाओ 80 जाती 0 80 1080। ठीक है, ये सामने इधर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इस तो अगला है 'मम्मा सस्सा वाहवा पता करो 49, 91 ते 175 का। हाँ जी, ये इस तरह करना है 49 दे गुणनखंड बना लेने 91 दे ते 175 दे फिर इदा लिख लेने जो कॉमन है वो यदा 'मम्मा सस्सा वाहवा जहाँ HCF आ जाएगा। ठीक है, इस तो अगे है वो वड्डी तो वड्डी संख्या पता करो जो 782 ते 460 नू भाग देने उपरंत क्रमवार 2 ते 5 बाकी बचे। आओ ये देख। हाँ जी, सब तो पहला आपा की करना है 782 2 घटा देना है। ठीक है, फिर 460 5 घटा देना है जो क्रमवार बाकी बचे लिखा है। फिर इस तरह आपा इनू वंड विधि नाल सॉल्व करना है। ठीक है, तो एंड के उपर 65 तो पूरा तरह वंडिया जाता है तो लोड़ी संख्या यदि 65 आ जाएगी 65। ये तुसी ना मतलब नोट कर लेना है, इन स्क्रीनशॉट ले लिया करो फिर दोबारा समझ लिया। हाँ जी, इस तो अगला है
आप आज गुंडखंड पता करो 216 ते 980 दे। हाँ जी, इस 216 ते गुंडखंड बनाए हुए आ, ठीक है। ते आ लिखते इस तो अगे 980 दे ओ आने, ये गुंडखंड इदा ही बनाने ने, ठीक है। हाँ, सैकेंड सामने तुसी कर सकते हो, ईजी है। इहदा स्क्रीनशॉट लै लो ते करके देख लियो। हाँ जी, इस तो अगला है हेठ लिखिया संख्यावां दी 11 नाल भाग योगता की पड़ताल करो। भाग योगता आपां देखना है किदां। हाँ जी, देखो आ 11 नाल वंड लैना है, ये दोनों वंडे जाते हैं। हाँ ही है, दोनों 11 नाल वंडे जाते हैं, ठीक है। इहदा स्क्रीनशॉट लै लियो ते करके देख लियो। हाँ जी बच्चे, ये थोड़ा पूरा पेपर सी, ठीक है। यदि भी रिविजन कर लियो चंगी तरह, जो पहला पाया से भी रिविजन कर लियो, दोनों पेपर अच्छी तरह कर लियो। उम्मीद करते हैं थोड़ा पेपर बहुत वधिया जाए। चैनल में जरूर सबसक्राइब करो, तो अपने फ्रेंड्स नाल वीडियो भी शेयर करो, बद तो बद लाइक करो, कमेंट भी करो। तो जोड़े बच्चे ने चैनल सबसक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ शेयर करो, उन्होंने जरूर सबसक्राइब करो, ठीक है। थैंक यू सो मच, बाय।